नंबर 5, शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी जीभ है। नंबर 4, चींटियां 12 घंटे की अवधि में लगभग 8 मिनट तक आराम करती है। नंबर 3, चॉकलेट कुत्तों को मार सकती है क्योंकि इसमें थियोब्रोमाइन होता है जो उनके हार्ट और नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। नंबर 2, औरतें मर्दों की अपेक्षा 2 गुने बार पलकें झपकती हैं। नंबर 1, यदि आप बहुत जोर से छींकते हैं तो आपकी पसली टूट सकती है। यदि आप छींक को दबाने की कोशिश करते हैं तो आपके सिर या गर्दन में रक्त वाहिका फट सकती है और आपकी मृत्यु हो सकती है।